अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है रफ़ाकत कियानी और आज मैं एक दफ़ा फिर स्टार टेक शॉप पर मौजूद हूँ। और शॉप का एड्रेस मैं आपको बता देता हूँ, कुछ दोस्तों को नहीं पता होता। ये उमैर सेंटर में इनकी शॉप है, फर्स्ट फ्लोर पर। शॉप नंबर सा क्या है? 131 और 132 और सामने भी हमारी 137 139 भी है, 131 132। और ये बिल्कुल 6 रोड दुबई प्लाजा के बिल्कुल साथ जुड़वा प्लाजा है। सही है। उमैर प्लाजा। बाज़ लोग समझते हैं कि इसको दुबई प्लाजा भी कहते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात नहीं लोगों को पता चलता। तो ये दुबई, इसके साथ बाहर मेन बोर्ड लगा हुआ है बरानी इंस्टीट्यूट का। हमारे ऊपर थर्ड फ्लोर पे यूनिवर्सिटी है बरानी। सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर आना पड़ता है। तो उमैर सेंटर में इनकी शॉप है। तो आज हम आपके लिए लाए हैं रेड ड्रैगन के जो मैकेनिकल कीबोर्ड हैं, जिनमें 10 की लेस और 60% कीबोर्ड्स हैं। उनकी प्राइस आपको बताते हैं। अच्छा, ये है कुमारा के 3-4 नए मॉडल आए, बल्कि टोटल 4 मॉडल हो गए कुमारा कीबोर्ड। ये 10 कीज लेस, 80% भी कह सकते हैं, 10 कीज लेस भी कहते हैं। इसमें जो न्यूमेरिक पैड होता है वो नहीं होता। ये वाइट कलर में आया है, सिंगल कलर में रेड लाइट के साथ। सही है। ब्लू स्विचेस हैं इसमें, वायर्ड कीबोर्ड है, मैकेनिकल कुमारा। और इसका मॉडल है K522W/2 और इसकी प्राइस है 6,900 रुपया। वाइट कलर में, सिंगल कलर में। ठीक है। और मैकेनिकल बहुत अच्छा है, क्योंकि कुमारा इनका कीबोर्ड बहुत अच्छा चलता है ब्रांड में, रेड ड्रैगन में। उसके बाद ये कुमारा सिंगल कलर में, ब्लैक में, ब्लू स्विचेस के साथ, ये भी कुमारा है। K552/2 है ये, और इसकी प्राइस है 5,900 रुपया। अच्छा, इनमें सिर्फ कलर का ही फ़र्क है या कोई और फ़र्क भी है? नहीं, इसमें सिर्फ कलर का फ़र्क है। वाइट कीबोर्ड ये वो वाइट है, ये ब्लैक है। ब्लैक है बस। सही है। बाकी कलर उसमें भी रेड कलर है, इसमें भी रेड कलर है, स्विचेस लेता है। अभी ये कुमारा RGB में, कुमारा K552 RGB/1, ये भी ब्लू स्विचेस में, वायर्ड कीबोर्ड है, लेकिन RGB के साथ आ गया है। पहले वो सिंगल कलर में आए थे। ये आपको मिलेगा 7,000 का। ठीक है। ये भी 10 कीज लेस में वायर्ड कीबोर्ड है। उसके बाद कुमारा ही उसका चौथा मॉडल है, कुमारा वाइट में ब्लू स्विचेस के साथ वायर्ड कीबोर्ड, K552W RGB के साथ। इसमें भी कोई उसी तरह RGB की तरह ही है, RGB कलर्स के साथ है ये, और वाइट कीबोर्ड है, ब्लू स्विचेस के साथ है। और इसकी प्राइस है 7,300। इसमें सिर्फ जो कलर का फ़र्क है उसकी वजह से प्राइस फ़र्क है। ये ड्रैगन बॉल 60% में, ठीक है, डिटैचेबल केबल के साथ। एक तरफ से डिटैच जो कीबोर्ड में लगती है वो C पोर्ट है, ठीक है, दूसरी तरफ से USB पोर्ट ही होती है। और ये भी सिंगल लाइट में है, वायर्ड, लेकिन वायर्ड में जो से डिटैचेबल है और ब्राउन स्विचेस के साथ है। डस्ट प्रूफ स्विचेस हैं इसके, लेकिन ब्राउन स्विच है इसके। ये मिलेगा 5,900 रुपये का, 60% डिटैचेबल केबल के साथ। और अभी इसका अब मॉडल आ गया लेटेस्ट, ड्रैगन बॉर्न RGB के साथ ब्राउन स्विचेस में। पहले वो सिर्फ वाइट में आया था, सिंगल कलर में। ये फिर ये भी आप पाओ गया RGB के साथ, डिटैचेबल केबल, ब्राउन स्विचेस के साथ। और इसकी प्राइस है 6,400 रुपया। तकरीबन 500 रुपये का फ़र्क है RGB और वाइट में, और इसमें वो सिंगल लाइट में, और ये RGB में। 6,400 रुपये का, ये भी डिटैचेबल केबल के साथ है। इसके बाद ये इसका जो इस टाइम सब जिस तरह ड्रैगन बॉर्न है उसी का ही 60% ड्रैगन बॉर्न और K630 वन ऑफ द बेस्ट सेलिंग कीबोर्ड इस टाइम। ठीक है। K630 RGB, ये ब्लैक में ड्रैकोनिक, वायरलेस में भी है, वायर्ड में भी है, C पोर्ट के साथ, डिटैचेबल केबल है, और ब्राउन स्विचेस हैं, और RGB के साथ है आया। सही है। और ये मिलेगा आपको 8,000 रुपये का। अब वही ड्रैगन बॉर्न जो सा है 60% में, वाइट कलर के साथ, RGB के साथ। वाइट कलर का मतलब है कीबोर्ड का कलर, जो मैं पहले बता रहा हूँ। RGB जब कहूँगा तो फिर कीज़ जो होती हैं उसका कलर होता है। ठीक है। क्योंकि उसकी बॉडी कलर वाइट है और ब्लैक है, ये दो आते हैं। जब RGB मैं कहता हूँ या सिंगल लाइट कहता हूँ, तो ये लाइट का इफ़ेक्ट है या कलर्स हैं जो इसके बैकग्राउंड में आएगा या कीज़ में आएगा। तो ये भी वाइट कलर, ब्राउन स्विचेस, वायरलेस, डिटैचेबल C पोर्ट के साथ, K530W RGB के साथ। और ये भी उसी तरह 8,400 रुपये का मिलेगा वाइट एडिशन।
ठीक है। तो ये दोस्तों ये जो नए कुछ आए थे वायरलेस में और वायर्ड कीबोर्ड, वो आप भाइयों को बता दें। तो अगर आप इनमें से कोई भी परचेज करना चाहते हैं तो शॉप का कांटेक्ट और एड्रेस जो है वो डिस्क्रिप्शन में डाला है, शॉप से कांटेक्ट कर सकते हो, व्हाट्सएप पूरे नंबर डाल पाकिस्तान दिया में है। डिलीवरी ऑल पाकिस्तान कहीं भी डिलीवरी मंगवाना चाहे तो वो आप मंगवा सकते हैं। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफ़िज़।